क्या आप जानते हैं प्राकृतिक की कुछ ऐसी घटाएं जिसे आप देखकर आप हैरान हो जाएंगे, लेकिन इनमें से कुछ तो इतने इन्हें करीब से भी नहीं जानना चाहेंगे। और आखिरी वाली तो और भी खतरनाक है। नंबर 1, लाल सागर। एक पूरा समुद्र खून जैसा लाल दिखे तो ये किसी हॉरर मूवी का सीन नहीं बल्कि हकीकत है। नंबर 2, नरक का द्वार। ये जगह सच में नरक का द्वार कहलाती है। ये जमीन के नीचे लगातार जलती हुई आग का गड्ढा है जो कभी बुझता ही नहीं। नंबर 3, उबलती हुई रेत। रेगिस्तान में रेत उबल रही हो और उसमें से धुआं उठ रहा हो। ये कैसे हो सकता है? ये नजारा किसी को भी हैरान कर सकता है। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूले। थैंक यू फॉर वॉचिंग।